हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका टेकियंकी के इस सॉल्यूशन वीडियो में, जिसमें हमने रियलमी बड्स के जो कि ब्लूटूथ वाला प्रॉब्लम था, जिससे कि ब्लूटूथ से कनेक्ट तो हो पा रहा था बट हेडफोन में आवाज़ सुनाई नहीं देती थी, स्पीकर पे ही रहता था। तो इसके लिए हम पहले ब्लूटूथ को ऑन कर लेते हैं। जैसे कि मैंने इसको अलग कर दिया तो ये ऑन हो चुका है। अब हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। कंप्यूटर स्क्रीन पे यहाँ पे हम ब्लूटूथ फिर से मैं आप लोग करके दिखा देता हूँ। ऑन किया, यस, मैं यहाँ से कनेक्ट करता हूँ। फिर से ओके, यहाँ से आप देख सकते हैं कि ब्लूटूथ कनेक्टेड है। मैं आपको प्ले करके सुना देता हूँ, एक सॉन्ग प्ले करके सुना देता हूँ। तो हम चलते हैं यूट्यूब पे अपने। देखिए ये मतलब ऑडियो बाहर ही सुनाई दे रहा है, तो इसका हम सोल्यूशन करेंगे। चलिए, तो मैं यहाँ से ऑडियो ऑफ कर देता हूँ, फिर मैं चलता हूँ अपने ब्लूटूथ सेटिंग में। यहाँ से हम जाएंगे, यहाँ पे आप आ जाइएगा साउंड सेटिंग में। एक ऑप्शन होगा राइट साइड में, आपके साउंड सेटिंग में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन होगा ट्रबल शूट का, इस पर आपको जाना है। ट्रबल शूट जैसे आप करेंगे तो ये देखिए आपका ये दिया हुआ है, विच ऑफ दिस डिवाइस डू यू वांट टू ट्रबल शूट। तो हमारा प्रॉब्लम हमारे ये रियलमी बड्स के साथ है, तो हम इस पे यहाँ इसको चूज कर लेंगे और फिर यहाँ नेक्स्ट कर देंगे। ये प्रॉब्लम डिटेक्ट करके और आपका डिवाइस रेडी टू कनेक्ट हो जाएगा। ओके, यहाँ से फिर जैसे ही आपका ये ट्रबल शूट हो जाएगा, आप यहाँ से कैंसिल कर दीजिएगा। फिर हम ऑन करके देखते हैं अपने सॉन्ग को कि चल पा रहा है कि नहीं। अभी भी नहीं हो पा रहा है। एक बार हमको देखना चाहिए यहाँ से क्या प्रॉब्लम है। डिवाइस तो कनेक्टेड है, साउंड सेटिंग, डिटेक्ट प्रॉब्लम, यस, अप्लाई दिस फिक्स, यस। तो देख सकते हैं कि आपका ट्रबल शूट हैज कंप्लीटेड। अगर आपको अच्छे से नहीं दिखाई दिया होगा तो वीडियो को धीरे स्लो करके फिर से देखिएगा। ये देखिए हमारा प्रॉब्लम फिक्स हो चुका है। फिर इसको हम यहाँ से बंद करते हैं और हम प्ले करते हैं सॉन्ग को। तो आपको यहाँ से सुनाई दे रहा होगा। हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। थैंक यू।